पंछी जिसके पंख ही नहीं होते। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। ये ज्यादातर न्यूजीलैंड में पाए जाते हैं। इस पंछी का अंडा इसके खुद के साइज से भी बड़ा होता है। इसका अंडा 400 से 500 ग्राम का हो सकता है और वैसे तो इनका खुद का वजन ही 1 से लेके 3 किलो तक होता है। वैसे इसका नाम है कीवी और इसकी आवाज सुनने में बड़ी खतरनाक लगती है। ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट टू लियो तरन।